अगर इस जानवर को आपस में मिलाया जाए तो कैसा होगा? चलो देखते हैं। वुल्फ प्लस प्लांट, वाइन प्लस स्नेक, शार्क प्लस माउस, टर्टल प्लस टाइगर। लास्ट वाला तो बहुत ही खतरनाक है। उसे जानने से पहले आप शराब और दूध में से किसे पीना पसंद करेंगे? दूध वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। स्पाइडर प्लस वुल्फ।